रुको, अगर तुम्हें अभी हिकअप्स आ रहे हैं तो तुम्हारा बॉडी तुम्हें एक सीक्रेट सिग्नल दे रहा है। लेकिन ये सिग्नल किस बात का है? साइंटिस्ट कहते हैं जब तुम बहुत जल्दी खाना खाते हो या फिजी ड्रिंक्स पीते हो तो तुम्हारे लंग्स के नीचे वाली मसल, जिसे डायाफ्राम कहते हैं, अचानक स्पैज्म करने लगती है और उसी मोमेंट तुम्हारे वोकल कॉर्ड्स अचानक बैंड हो जाते हैं और निकालती है हाइक। लेकिन सबसे शॉकिंग बात, साइंटिस्ट्स आज भी 100% श्योर नहीं है कि हिक्स होते ही क्यों है। मतलब रोज होने वाली ये छोटी सी चीज आज भी एक मिस्ट्री बनी हुई है।